रेगिस्तान में एक मुर्गी और उसका बच्चा दोनों मिलकर एक आम का पेड़ लगते हैं। मुर्गी बहुत दूर से पानी लाती है और आम के पेड़ को सींचती है। फिर दोनों मिलकर एक घर बनाते हैं। फिर पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारे आम लगते हैं। मुर्गी आम को तोड़कर दूर शहर में बेचने चली जाती है। तभी अचानक से एक भालू आता है और आम का पेड़ तोड़ डालता है। मुर्गी के बच्चे को भी मार डाला। मुर्गी वापस आती है तो यह सब देखकर बहुत रोती हैं। अपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया